मेरा नाम आनंद कुमार है। मैं SAFCO में एडमिशन लिया हूँ। मेरे को 27 डे हो गया। 5G पाइप से आगे कर आज भी मैं आर्गन मार कर रखे हैं। थोड़ा कम करो पॉइंट, बहुत एक्सेस मेटल हो रहा है, देख रहा है ना इधर। दिस वन वेरी गुड, ओके। इधर प्रॉब्लम है। 5G में मारा ना, दूसरा पाइप है ना, है हॉट पास मारो कल से।